अस्सलाम वालेकुम 16 प्रो मैक्स है। मसला साउंड का है। राइट स्पीकर मैंने सेलेक्ट कर लिया जो कि एयर स्पीकर के लिए होता है, काम नहीं कर रहा है। हेलो हेलो। कोई आवाज़ नहीं थी, आपने देख लिया। इसके एम्पलीफायर पे किसी ने ऑलरेडी काम कर लिया था। इसकी ट्रेसिंग वगैरह जो हमने की, तो इसमें हमने एक ही कैपेसिटर को फाउंड किया जो शॉर्ट था। उसकी वजह से किसी ने कोडेक पे भी काम किया था और एम्पलीफायर पे भी काम किया था, मसला उनसे हल नहीं हुआ था। हमारे पास आया, जस्ट इस कैप को देखा, शॉर्ट है जो कि बिल्कुल 0 0 बता रहा है हमारे मल्टीमीटर पे। ये एक पुराने डोनर बोर्ड से जो है ऑलरेडी वाटर डैमेज है, इससे मैंने ये कैप उतार लिया और जिस फ़ोन में मसला था उसी में कैप लगा दिया। अभी हम इसका रिज़ल्ट देखेंगे कि इसका रिज़ल्ट आता क्या है। वैसे मल्टीमीटर पे दोबारा मैं इसको वेरीफाई कर लेता हूँ, दोनों साइड की वैल्यूज़ डिफरेंट है और शॉर्ट नहीं बता रहा है। और ये सारा फॉल्ट हमने स्टूडेंट के सामने डायग्नोस किया और अभी से चेक करते हैं और आपको इसका साउंड सुनवाते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। ठीक हो गया।